हेलो चिल्ड्रन, वेलकम टू माय चैनल स्टडी टाइम। और मैं हूं गुरमीत कौर। आज हम केज्ड बर्ड जो कि न्यू इमेजेस का चैप्टर है, चैप्टर 13 क्लास 8, उसे डिस्कस करेंगे। आई विल गिव यू लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन। सो लेट्स बिगिन। दिस इज द पोएटेस माया एंजेलो, जिन्होंने ये पोएम लिखी है केज्ड बर्ड। तो माया एंजेलो जो थी, she born in 1928 and died in 2014. Remember the name Maya Angelou because you must know the name of the poetess when you are reading a poem. Angelou was an American poet, singer, civil rights activist थी ये, और she gained international recognition and acclaim on the publication of his first autobiography, I Know Why the Caged Bird Sings. Okay, beside being a writer, she was a passionate cook also. उन्होंने कुछ cooking books भी लिखी हैं, and Caged Bird was first published in Maya Angelou's book of poetry, Shaker. So why don't you sing? She raised her voice against social issues like racism and gender disparity through her writings. In this poem also she talks about her supreme desire for freedom. तो इसे कहीं ना कहीं जो है रेसिज्म से ही कनेक्ट कर कर देखा जा सकता है। केज्ड बर्ड जो है एक ऐसी पोएम है जिसमें उन्होंने अपने उनका जो डिजायर है फॉर फ्रीडम, शी हैज रेज्ड वॉइस फॉर दैट. ओके. So this is the first stanza of the poem Caged Bird. A free bird leaps on the back of the wind. तो ये जो स्टेंजा है ये फ्री बर्ड के बारे में, यहाँ पे जो है दो बर्ड्स को कंपेयर किया गया है इस पोएम में। एक तो फ्री बर्ड है और एक केज्ड बर्ड है। ये फ्री बर्ड का स्टेंजा है। ये कहता है कि फ्री बर्ड लीप्स ऑन द बैक ऑफ द विंड and floats downstream till the current ends and dips his wing in the orange sun rays and dares to claim the sky. तो ये जो माया एंजेलो है ये रेफर्स टू द नेचर. इस स्टैंजा में शी रेफर्स टू द नेचर. शी डिस्क्राइब्स द वे अ फ्री बर्ड लीप्स ऑन द बैक ऑफ द विंड. वो डिस्क्राइब कर रही है द बर्ड्स फ्लाइट अगेंस्ट द ऑरेंज स्काई. द फ्री बर्ड हैज द राइट टू क्लेम द स्काई. इट डिस्क्राइब्स नॉट ओनली द केज्ड बर्ड बट वन हु इज फ्री. तो ये जो है फ्री बर्ड को डिस्क्राइब कर रहा है, केज्ड बर्ड को नहीं. एंड हिज लाइफ इज डिपिक्टेड एज जॉयस एंड केयर फ्री. तो एक फ्री बर्ड की लाइफ कैसी होती है? बहुत जॉयस होती है ना. वो कहीं भी जा सकती है, कहीं भी उड़ सकती है. द फ्री बर्ड कैन लीप ऑन द स्काईज whereas caged bird can only sing from his bars of rage. तो वो तो सिर्फ उसी में रह सकती है अपने पिंजरे में, लेकिन ये जो फ्री बर्ड है इट कैन मूव एनीवेयर. This is the second stanza. But a bird that stalks down his narrow cage can seldom see through his bars of rage. His wings are clipped and his feet are tied, so he opens his throat to sing. अब ये stanza में क्या हो रहा है कि जो bird है, caged bird है, उसके ऊपर क्या क्या बीत रही है. देखिए, एक तो वो बंद है पिंजरे में और वो he can seldom see through his bars of rage. अब वो उसकी जो है बार्स है, उसकी जो एक्चुअली स्टॉक्स का मतलब होता है अराउंड द केज, तो इतनी ज्यादा फ्रस्ट्रेशन में है वो. ओके. सो द स्पीकर डिस्क्राइब द बर्ड्स क्राइज. Bird's cage is so tight with bars that he can hardly view outside the cage. So he is angry here. The bird is angry here. Bars of rage का मतलब होता है, it is a metaphor here for the feeling of people who are bound by slavery or ignorance and prejudice, you can say. The caged bird opened his throat to sing because his wings are clipped and his feet are also tied. So it means that the freedom of a person is curtailed. It means it is reduced to some extent. The restrictions are there. उसका जो freedom है वो decreased है ना. His feet are tied, suggests that the person is not able to enjoy the liberty of freedom. फीट आर टाइड का मतलब है यहाँ पर कि वो एंजॉय नहीं कर पा रहा है लिबर्टी ऑफ फ्रीडम और टू डू थिंग्स ऑन हिज ओन. तो वो जो है बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेशन में है यहाँ पर बर्ड. और तो वो क्या कर सकता है? सिर्फ वो ही कैन ओनली ओपन हिज थ्रोट टू सिंग. ही कैन रेज हिज वॉइस.
This is the third stanza here. The caged bird sings with a fearful trill. Trill का मतलब होता है repeated short high sound. ठीक है, अब वो बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड है वो केज्ड बर्ड, तो वो सिर्फ क्या कर रहा है, वो गा सकता है, वो अपनी आवाज उठा सकता है, बिकॉज हर तरह से वो किसमें है, उसको उसकी जो लिबर्टी है उससे छीन ली गई है. So the caged bird sings with a fearful trill of things unknown but longed for still, and his tune is heard on the distant hill, for the caged bird sings of freedom. So ये क्या demonstrate कर रहा है? It demonstrates that despite the hopelessness of the situation, the bird continues to sing loudly enough that he is heard from far away. इंस्पायरिंग अदर्स, वो दूसरों के लिए इंस्पिरेशन बन रहा है, दूसरों को भी इंस्पायर कर रहा है. द केज्ड बर्ड हैज अ वेवरिंग वॉइस, मतलब काइंड ऑफ अ फ्लकरिंग वॉइस है उसकी. ही हैड नेवर नोन दैट फ्रीडम टेस्ट लाइक, उसको पता ही नहीं है फ्रीडम क्या होता है, क्योंकि वो तो केज्ड है. बट उसके अंदर एक होप है, बट होप्स टू हैव इट, है ना. वो देखो लिखा है ना, ऑफ थिंग्स अननोन, उसको नहीं पता फ्रीडम क्या होता है, बट लॉन्ग्ड फॉर स्टिल, बट स्टिल ही वांट्स दैट फ्रीडम, वो उसको टेस्ट करना चाहता है, तो उसको एक होप है. एंड हिज ट्यून इज हर्ड, हिज वॉइस कैन बी हर्ड फ्रॉम डिस्टेंट प्लेसेस ऑन हिल्स वेयर इट इंस्पायर्स अदर्स to dream of freedom. The caged bird doesn't sing of sadness, यहाँ पे वो कोई दुखी नहीं है, बट उसके अंदर एक होप है, but of hope, inspiration and freedom. तो उसको एक होप है कि शायद उसे कभी फ्रीडम मिल जाएगा, तो वो गा रहा है. Let's go to stanza. Here the fourth one, the free bird thinks of another breeze. अब फिर से free bird के बारे में है ये. The free bird thinks of another breeze, and the trade wind soft through the sighing trees, and the fat worms waiting on a dawn bright lawn, and he names the sky his own. तो इसमें क्या है, the free bird on the other hand reveals what? Reveals freedom, है ना. He enjoys through the trade winds. तो साइन ट्रीज, ये जो यहाँ पे लिखे हैं, ट्रेड विंड सॉफ्ट थ्रू द साइन ट्रीज. अब साइन ट्रीज क्या है यहाँ पे? इट रेफर्स टू द साइंग साउंड मेड बाय द ब्रीज व्हाइल पासिंग थ्रू द लीफी ब्रांचेस. तो अब जब पेड़ों में से हवा गुजर रही है तो एक साइंग साउंड आ रहा है, तो दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ पर्सोनिफिकेशन ऑल्सो. ओके, तो ये जो है जब ब्रीज पास हो रही है थ्रू द लीफी ब्रांचेस, तो इट्स मेकिंग अ साइंग साउंड. ये जो ट्रेड विंड्स है ये क्या सिग्निफाई कर रहे हैं? द ट्रेड विंड सिग्निफाइज द utmost पावर ऑफ फ्री बर्ड. साइंग ट्री सिंबलाइजेस द सॉरोफुल ट्रिल्स ऑफ द केज्ड बर्ड. तो जैसे ये ट्रीज हैं, तो वो एक तरह से केज्ड बर्ड को डिपिक्ट कर रहे हैं यहाँ पे. द फ्री बर्ड थिंक्स ऑफ फैट वर्म्स दैट विल बी हिज फूड. Okay, by names the sky his own, the poet wishes to express that the bird know himself to be the proprietor of the whole universe. उसको लगता है कि पूरा यूनिवर्स ही उसका है. तो यहाँ पे जो स्काई है स्टैंड फॉर यूनिवर्स, उसको लगता है कि पूरा स्काई उसका है, ये पूरा यूनिवर्स ही उसका है. क्यों? क्योंकि वो कहीं भी फ्रीली मूव कर रहा है. सो आई होप कि आपको ये सब समझ आ गया होगा. अब हम जाते हैं नेक्स्ट स्टैंजा पे. बट अ केज बर्ड स्टैंड्स ऑन द ग्रेव ऑफ ड्रीम्स. अब जो पहले वाला स्टैंजा था फिर से फ्री बर्ड का था, फिर से केज बर्ड का आ गया. बट अ केज बर्ड स्टैंड्स ऑन द ग्रेव ऑफ ड्रीम्स. His shadow shouts on a nightmare scream. His wings are clipped and his feet are tied. फिर से वही लाइन्स रिपीट हुई है ना. देखिए, his wings are clipped and his feet are tied. So he opens his throat to sing. तो उसके पास कोई चारा ही नहीं है. सिर्फ वो क्या कर सकता है? सिंग कर सकता है, दूसरों को इंस्पायर कर सकता है, अपनी आवाज दूसरों तक पहुंचा सकता है. द केज बर्ड नोज दैट ही कैन नॉट फ्लाई. इट्स नॉट, ही इज नॉट फ्री, ही इज लाइक अ प्रिजनर, ही इज केज्ड. तो स्टैंड्स ऑन द ग्रेव ऑफ ड्रीम मतलब का इसका मतलब है कि ही नोज हिज ड्रीम्स ऑफ फ्लाइंग इज in a free sky to experience freedom is futile, pointless. वो केज्ड है, वो ऐसा सोच भी नहीं सकता, उसके सपने जो है देखना बेकार है उसके लिए, तो वो ऐसा एक्सपीरियंस ही नहीं कर सकता फ्रीडम को, तो वो उसके लिए एक तरह से फ्रूटलेस है. सो शैडो शाउट्स ऑन अ नाइटमेयर स्क्रीम. सो इट इज मोर पिटिएबल हियर, मोर एडवर्स देन अ नाइटमेयर. तो एक ये नाइटमेयर से भी ज्यादा एडवर्स सिचुएशन है उसके लिए. ठीक है. द बर्ड विशेस टू ट्रैवल अगेंस्ट ऑल एडवर्सिटीज. वो चाहता है कि वो भी उड़े, चाहे वो कैसी भी सिचुएशन हो,
but the bird wishes to travel against all adversities, मतलब कि difficult situations में भी वो चाहता है कि वो वहां से निकले, वो उड़े. So he opens his throat to sing. तो उसकी जो inspiring voice है of hope, तो वो उसको बार बार repeat कर रहा है. So he is singing again and again, just to inspire others also and to get freedom also. The last stanza here is: the caged bird sings with a fearful trill of things unknown but longed for still, and his tune is heard on the distant hill, for the caged bird sings of freedom. The caged bird chooses to sing as this is the only freedom available to him. अब उसके पास और तो वो कुछ नहीं कर सकता, लेकिन वो क्या कर सकता है, वो सिंग कर सकता है ना. तो he chooses to sing, that he can enjoy without restrictions. वो ये उसके ऊपर कोई restriction नहीं है, वो sing कर सकता है. So that is why he is singing, and this is something the poet has felt at heart. Maya Angelou can be regarded as a caged bird in the poem. Okay, because a stanza in the poem is repeated to catch the attention to the idea of the caged bird singing for freedom. The stanza in poem is repeated. This is repeated. See, the lines again here are repeated. Why? To catch the attention to of the caged bird singing for freedom. The poem uses a metaphor to compare caged birds to African Americans fighting for equality during the civil rights movement. तो ये उस टाइम की बात है जब African Americans they were fighting for equality. तो इस तरह से ये जो एक caged bird है, they are like Africans who were not given equal rights. तो इस तरह से जो माया एंजेलियो ने इसे कंपेयर किया है केज बर्ड को और to the blacks and the free bird to the white people. So the cage bird sings with a fearful trill. वो फिर से उसी टोन में गा रही है of the things are known but long for still. उसे नहीं पता फ्रीडम क्या होता है, but still the bird is singing and his tune is heard on the distant hill. और दूर दूर तक उसकी आवाज जा रही है. For the caged bird sings of freedom. तो उसको भी फ्रीडम चाहिए, वो दूसरों को भी इंस्पायर कर रहा है अपने फ्रीडम को पाने के लिए. तो ये मेन जो इसका आइडिया है ऑफ द पोएम है, तो ये अफ्रीकन अमेरिकन है हु आर फाइटिंग फॉर इक्वालिटी ड्यूरिंग द सिविल राइट मूवमेंट. आई होप कि आपको ये पोएम अच्छे से समझ आ गई होगी. स्टिल इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन. आई विल श्योरली रिप्लाई टू यू एंड द क्वेश्चन आंसर्स आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन माय प्रीवियस वीडियो. You can refer to that. Thank you so much. If you like my video, kindly share and subscribe. Thank you.